जो व्यू कर रहे हैं वो लाइक कर दे, जो इस चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, अपने फैमिली मेम्बर और फ्रेंड के साथ शेयर कर दे। आज मैं बात कर रही हूँ विजल मिक्सचर कफ सिरप। विजल मिक्सचर एक पेटेंट मेडिसिन है। इसका यूज ऑल टाइप्स ऑफ कफ, सभी प्रकार के कफ में यूज होता है, चाहे ड्राई कफ हो, सूखी खांसी, चाहे वेट कफ हो, गीली खांसी, लंग्स में पूरी तरह कफ म्यूकस का भर जाना, इससे सांस लेने में दिक्कतें आ जाती है। खांसते खांसते फेस का रेड हो जाना, कफ को ये बाहर निकालने में मदद करता है। खांसी बहुत हो उसको कम करता है। व्हीजिंग साउंड, घरघराहट हो, रैटलिंग साउंड हो, बच्चों के निमोनिया में इसका यूज होता है। ट्यूबरक्लोसिस हो, इसका यूज होता है। अब इसमें कंपोजिशन है ब्रानिया, हाइडेस्टिस, आयोडियम, इपिका, जस्टेशिया, संबुकस, स्नेगा। ये 60 ml, 120, 200, 40 ml में आता है। अब इसका यूज कैसे करें? चिल्ड्रेन 1 टीस्पून 3 टाइम्स और बड़े लोग 1 टेबल स्पून 3 टाइम्स ए डे। यह विजल मिक्सचर होम्योपैथिक शॉप में मिलता है। थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो।